नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मेरा नाम है शादाब। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज हमारे पास आई है बोलेरो पावर प्लस। बोलेरो पावर प्लस इसमें दिक्कत क्या है, इसमें ये एरर आ रहा है इनकरेक्ट DEF नॉट स्टार्ट 295 किलोमीटर। तो अपन चेक करते हैं इसमें क्या कोड कोड आ रहा है बोलेरो पावर प्लस। तो इसमें जो कोड आ रहा है वो आ रहा है वैल्यू ऑफ द रिमेनिंग एशिया डिस्टेंस विद इन द इन्फो रेंज, वैल्यू ऑफ द रिमेनिंग एशिया डिस्टेंस विद इन वार्निंग स्टेज 1। ये दो कोड आ रहे हैं और ये एरर शो कर रहा है इसमें इनकरेक्ट DEF नॉट स्टार 295 किलोमीटर बोलेरो पावर प्लस। बोलेरो पावर प्लस तो चेक करते हैं हम लोग ओपन पोर्ट से। तो दोस्तों वैल्यू ऑफ द रिमेनिंग एशिया डिस्टेंस विद इन द इन्फो रेंज और वैल्यू ऑफ द रिमेनिंग एशिया डिस्टेंस विद इन वार्निंग स्टेज 1 ये कोड दे रहा है, जिसकी वजह से यानी इसमें ये एरर आ रहा है ये वाला। तो सबसे पहले एक बार अपन रूटीन में जाएंगे, एक बार इसका टेस्ट कराते हैं। और एक बार थोड़ा सा इसका जो कैटालिटिकल टेम्परेचर है वो एक बार एग्जिट करते हैं, चेक फ्री कंडीशन करते हैं और ओके करते हैं। देखते हैं ये टेस्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। मेक श्योर द फर्स्ट फिलिंग इज डन। तो देखते हैं दोस्तों इसका रूटीन चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो दोस्तों इसका प्रेशर टेस्ट बोलेरो BS6 का ऐसे अरे देखिए बोलेरो पावर प्लस का इसमें लेटेस्ट वाला DCM है बोलेरो पावर प्लस गाड़ी। एक बार टेस्ट कराते हैं, टेस्ट कराने के बाद फिर देखते हैं इसमें एक बार इसे रीजनरेशन करते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं ये कोड जा रहा है या नहीं जा रहा है। सबसे पहले ये इनकरेक्ट DEF और बोलेरो पावर प्लस BS6 15 होगी। तो दोस्तों उसका प्रेशर टेस्ट कंप्लीट होता हुआ रूटीन कंप्लीट है सक्सेसफुल। तो उसके बाद में अपन रूटीन में ही बैक। दोस्तों इसका इंजन कूलेंट टेम्परेचर 75 डिग्री सेल्सियस से ऊपर होता हुआ। तो एक बार एग्जिट करते हैं और एग्जिट करने के बाद चेक फ्री कंडीशन में जाएंगे दोबारा, एक बार रीजनरेशन करके और देखते हैं इससे एरर जा रहा है कि नहीं जा रहा है। टेस्ट तो करा दिया, एक बार रीजनरेशन करते हैं। तो रीजनरेशन कंप्लीट होगा, जैसे ही कंप्लीट होगा फिर अपन देखते हैं इसके जो कोड है वो जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो उसका DPF सर्विस रीजनरेशन चलना जैसे ही कंप्लीट होगा फिर मैं बता रहा हूँ। दोस्तों इसका नॉर्मल स्टेट DPF सर्विस रीजन कंप्लीटेड, पर अभी ये एरर गया नहीं है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, एक बार चाबी बंद करते हैं और चाबी बंद करने के बाद चाबी ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद में एक बार तो दोस्तों ये कोड हिलने में आ चुके हैं और मैं इसे क्लियर करते हैं। क्लियर करने के बाद फिर देखते हैं इसे। तो एक बार क्लियर करते हैं, तो क्लियर करते इसके बाद में ये कोड आ रहा है, ये ABS का आ रहा है। तो अब ABS को तो देखने के बाद में जो इसमें एरर आ रहा था वो भी चला गया। इसकी लाइन वगैरह सब साफ़ करनी पड़ी थी, इसके बाद सब चला गया। तो गाड़ी स्टार्ट करके देख, जो एरर आ रहा था वो भी चला गया दोस्तों इसका बोलेरो पावर प्लस BS6। तो आई होप दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैव ए नाइस डे। नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय दोस्तों।